पंजाब इस वक्त शदीद सैलाब की लपेट में है। लाखों लोग मुतासिर, हजारों घर तबाह और जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। हालिया बारिशों और दरियाओं में तूफ़ानी ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है। दरिया रावी, चनाब और सतलज के किनारे कई देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। रेस्क्यू टीमें मुतासिरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं, मगर पानी के तेज बहाव की वजह से मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अब तक लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं, फसलें तबाह हो गईं और सड़कों का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है। इधर मुतासिरीन खुले आसमान तले पनाह लेने पर मजबूर हैं। खुराक, पीने के पानी और अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है।